हेलो फ्रेंड्स, ये है S23 सैमसंग का S23 है। आप देख रहे हैं डिस्प्ले में लाइन है, तो ये लाइन बहुत इजीली रिपेयर नहीं होता है, इसके लिए काफ़ी मुश्किल है इसको रिमूव करना। ये हमारे पास रिमूव हो जाएगी। अब बने रहे वीडियो में, इसको मैं अभी करने वाला हूँ, आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाऊंगा। किस टाइप का जला हुआ रहता है ये भी दिखेगा वीडियो में।